Hello. Today we learn another topic or discuss the another topic, that's a rank correlation, when observations are repeated equal or a tie between the observations. Now we know the formula of rank correlation. Here the little bit change in this formula. R is equal to 1 minus 6 sigma d square divided by n into n square minus 1. ये formula हमने last time when the observations are not equal, not repeated or not tied between the observations वहां पर हमने की हुई. यहां पर little bit changes है. See the observations, the formula is 1 minus 6 into bracket sigma d square plus cf divided by n into bracket n square minus 1. We know very well the value r is equal to correlation coefficients, n is equal to number of observations, sigma d square the square of the sum of the square of difference between rank of the observations, and the CF is equal to, here this is the new point CF, and CF is equal to correction factor. So first we discuss how to find the correction factor, and then we'll put all the values in formula and we get the value of rank coefficients. Okay, first we find the CF, correction factor. Formula for correction factor CF is equal to correction factor is equal to sigma into bracket m cube minus m divided by 12. Okay, we'll go ahead. CF is equal to, तो CF find करने के लिए first which observation is repeated, it means the observation which is repeated, 1 point. Second thing, number of times the observation is repeated, and it's denoted by M. M indicates the number of times the observation is repeated. जो observation repeat हो रहा है वो कितनी बार repeat हो रहा है, how many times the observation is repeated. And the third point is m cube minus m divided by 12. For example, कोई एक observation है, यहाँ पे एक figure लिख रहा हूँ so clear हो जाए. Variable x and variable y. Like 12, 38, 42, 15, 24, 12, 32, the observations. 28, 42, 36, 28, 72, 57 and 28. Now see in variable x. In variable x, the value of variable is 12, and 12 is repeated how many times? 2 times. In the variable, and the value of variable x, the value 12 is repeated 2 times. And in y, see the 28 is repeated 3 times, and 12 is repeated 2 times. First of all,
when the observations are repeated, जब भी repeat हो रहा है तो हमें वो check करना है कि then how many times the observations are repeated, कितनी बार वो repeat हो रहा है वो check करना है. So, for example, the observations which is repeated. यहाँ पे एक observations 12 है. कौन सा observation repeat हो रहा है? तो कि भाई 12 repeat हो रहा है. Here the 12 is repeated. In Y, we see the observation 28 is repeated. और भी observations हो सकते हैं कि 36, यहाँ भी suppose कि 36 है. यहाँ पे change कर रहा हूँ. तो 36 कितनी बार repeat हो रहा है? Two times. तो again लिखेंगे यहाँ पे 36 repeated how many times? ओके 12 तो 12 कितनी बार रिपीट हो रहा है? टू टाइम्स. 12 कितनी बार रिपीट हो रहा है? हियर द 12 इज रिपीटेड फॉर टू टाइम्स. हाउ 28 तो 28 कितनी बार रिपीट हो रहा है? द 28 इज रिपीटेड फॉर थ्री टाइम्स. 28 कितनी बार रिपीट हो रहा है? तो 28 थ्री टाइम्स. ऐसे फॉर एग्जांपल और कोई ऑब्जर्वेशंस हैं. 32 है, 52 है, ऐसा समझ लो. 32 है जो फोर टाइम रिपीट हो रहा है, तो फाइव टाइम रिपीट हो रहा है, सिक्स टाइम रिपीट हो रहा है. मैक्सिमम सब में 2-3 टाइम्स वाले ज्यादा है, बट फिर भी समझ लो कि ऑब्जर्वेशन इज रिपीटेड 2 टाइम 3 टाइम 4 टाइम 5 टाइम 6 टाइम 7 टाइम वॉट एवर. तो कंसिडर्स एन इज इक्वल टू 2, हियर एन इज इक्वल टू 3, हियर एन इज इक्वल टू 4, हियर एन इज इक्वल टू 5. एंड नाउ पुट द वैल्यू ऑफ एम इन दिस इक्वेशन. सो 2 इज इक्वल टू देन 2 का क्यूब क्या हो रहा है? 2 क्यूब माइनस 2 डिवाइड बाय 12, तो इज इक्वल टू 2 का क्यूब क्या है? 8 माइनस 2 डिवाइड बाय 12 इज इक्वल टू 6 डिवाइड बाय 12, इट मीन 0.5. सेम में 3 चेक करो, तो 3 का क्यूब क्या हो रहा है? तो 3 का क्यूब है 27. 27 माइनस 3, 27 माइनस 3 is equal to 24, and 24 divided by 12 यानी कि 2. 4 टाइम रिपीट हो रहा है, तो 4 क्यूब, ये इक्वेशन में बस वैल्यू पुट करनी है हमें. पुट द m इज इक्वल टू 4, तो 4 क्यूब इज इक्वल टू 4 इनटू 4 इनटू 4, 64. 64 माइनस 4, 60. 60 डिवाइड बाय 12, तो 60 डिवाइड बाय 12 इज इक्वल टू 5 लेके ट्राई करो, तो 5 क्यूब, तो 5 into 5 into 5, 125 माइनस 5, 120 डिवाइड बाय 12, देन 10. ऐसे कंटिन्यू हमें फाइंड करना है, और लास्ट में वॉट एवर ये टोटल जो भी है, इट मींस द सबमिशन ऑफ m क्यूब माइनस m डिवाइड बाय 12, इट इज द करेक्शन फैक्टर. दैट्स अ सबमिशन m क्यूब माइनस m डिवाइड बाय 12. And it is the value of CF. We put the value CF. See, we'll solve one examples and check this formula. Okay, here we take the one examples. See, the variable X is reading in hours. क्या per day कितने hours reading कर रहे हो? And the variable Y marks obtained in exam. और आपके exam में कितने marks तुमने obtain किए? For example, the hours in reading 25, 38, 30, 28, 34, 40 and 36. So first of all we give the rank, it's denoted by Rx. See, the highest value in variable X is 40. Highest value kaun si hai? 40. So 40 we give the rank 1 to the 40. See, the next highest number is highest number is 38. So 38 get the second rank. Third highest number is 36, get the third rank. Fourth highest number is 34, so 34 get the fourth rank. Now 25 and 28, so 28, 30 and 25, three values hai. So 30 get the fifth rank, 28 get the sixth rank, and 25 get the seventh. Clear? Again repeat kar raha hu first. Here see all the values of observations, the highest value is 40, so 40 get the first rank,
Then the next highest number is 38, get the second rank. Next highest 36, get the third rank. 34, get the fourth rank. 30, get the fifth rank. And 28, get the sixth rank. And 25 is the seventh rank. The same way, we give rank to the variable y. Rank of y. See, the highest value of variable y is 79. So 79 get the first rank. Okay, now the most important point, when the observations are repeated, वो टॉपिक अब यहाँ पे क्लियर करेंगे. सी द सेकंड हाईएस्ट वैल्यू इज 75 एंड 75 इज रिपीटेड. हाउ मेनी टाइम्स इज रिपीटेड? तो 75 इज रिपीटेड टू टाइम्स. कितनी बार रिपीट हो रहा है? टू टाइम्स. सो टू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पे, हाउ टू गिव अ रैंक. ये दोनों को रैंक कैसे देंगे, किसको सेकंड देना है, किसको थर्ड देना है, तो थोड़ा प्रॉब्लमेटिक केस है. ओके, और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, मीन्स हमें करेक्शन फैक्टर भी फाइंड करना है, क्योंकि हियर द वैल्यू ऑफ ऑब्जर्वेशंस आर रिपीटेड और इन दिस केस वी हैव टू फाइंड द करेक्शन फैक्टर. सी अब तो टू पॉइंट्स यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है. तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स इज व्हेनेवर वी गिव द एवरेज रैंक टू ऑल द ऑब्जर्वेशंस विच इज रिपीटेड, जितने भी ऑब्जर्वेशंस रिपीटेड हो रहे हैं यानी कि द सेम वैल्यू, उन्हें हम एवरेज रैंक देंगे. फर्स्ट विल गिव द एवरेज. और एवरेज रैंक कैसे देना है, हाउ विल गिव द एवरेज रैंक? तो सी, अवर फर्स्ट रैंक इज 79, गेट द फर्स्ट रैंक एंड द सेकंड और द थर्ड. द ऑब्जर्वेशन इज रिपीटेड टू टाइम्स, तो हम टू नंबर्स देंगे. ऑब्जर्वेशन सपोज रिपीट थ्री टाइम्स हो रहा है, तो हम थ्री नेक्स्ट थ्री रैंक्स देंगे. ऑब्जर्वेशन फोर टाइम रिपीट हो रहा है, हम तो फोर नेक्स्ट रैंक देंगे और डिवाइड बाय फोर. सिंपल है. तो मीन्स 75 के लिए हमें एवरेज रैंक देना है. हियर वी गिव द एवरेज रैंक फॉर द 75. तो मीन्स यहाँ पे सबसे पहले ये कैलकुलेशन कर रहे हैं 475 के लिए एवरेज रैंक. तो एवरेज रैंक इक्वल टू फर्स्ट रैंक हो चुका है, सो नेक्स्ट टू रैंक कौन से हैं? तो सेकंड एंड थर्ड. तो टू नेक्स्ट टू रैंक, टू प्लस थ्री, दोनों रैंक आ गए. डिवाइड बाय ऑब्जर्वेशन रिपीट कितनी बार हुआ? टू टाइम्स, तो डिवाइड बाय टू. तो थ्री प्लस टू फाइव, फाइव डिवाइड बाय टू इज इक्वल टू 2.5 एंड दैट इज द एवरेज रैंक फॉर बोथ वैल्यू. दोनों वैल्यू के लिए टू एंड थ्री नहीं, बट दोनों के लिए सेम रैंक होगा एंड दैट्स अ 2.5. दोनों के लिए कौन सा रैंक होने वाला है? 2.5 एंड हियर भी 2.5. बट वी कंसीडर सर टू रैंक इज कंप्लीटेड, सर सेकंड एंड थर्ड. अवर नेक्स्ट रैंक विल बी द फोर्थ रैंक. सी द फोर्थ हाईएस्ट वैल्यू इज 72. सो 72 गेट द फोर्थ रैंक. नेक्स्ट हाईएस्ट वैल्यू इज 70, तो 70 गेट द फिफ्थ रैंक. नेक्स्ट हाईएस्ट वैल्यू 68 गेट द सिक्स्थ रैंक. एंड नेक्स्ट हाईएस्ट वैल्यू 75 गेट द सेवंथ रैंक. क्लियर? और एक इंपॉर्टेंट थिंग्स है कि 75 के लिए हमें करेक्शन फैक्टर फाइंड करना है, वो चेक कर लेते हैं शॉर्ट एंड स्वीट में. द ऑब्जर्वेशन विच इज रिपीटेड हमने मीन्स आगे चेक किया है, तो 75 रिपीट हो रहा है. 75 कितनी बार रिपीट हो रहा है? तो 75 इज रिपीटेड टू टाइम्स. सो द नंबर ऑफ टाइम्स ऑब्जर्वेशन इज रिपीटेड इज टू. एंड नाउ पुट इन फॉर्मूला एम क्यूब माइनस एम डिवाइड बाई 10. एम इज इक्वल टू क्या है यहाँ पे? टू. तो पुट इन द फॉर्मूला, तो टू क्यूब माइनस 2 डिवाइड बाई 12 इज इक्वल टू 0.5. टेबल में हमने चेक किया था कि बहुत ईजी है. 2 का क्यूब क्या हो रहा है? 8. 8 माइनस 2 इज इक्वल टू 6 एंड 6 डिवाइड बाई 12 इज इक्वल टू 0.5. और कोई ऑब्जर्वेशन यहाँ पे रिपीट नहीं है. सपोज रिपीट है तो अगेन यहाँ पे फाइंड करेंगे m इज इक्वल टू हाउ मेनी टाइम्स रिपीटेड एंड देन पुट द वैल्यू एंड देन फिर हम ये टोटल कर लेंगे. दैट इज बिकम द CF. करेक्शन फैक्टर. ओके, नेक्स्ट डिफरेंस फाइंड करना है. डी इज इक्वल टू आर एक्स माइनस आर वाई. डिफरेंस बिटवीन टू रैंक, 7 माइनस 7 0, 2 माइनस 2.5 माइनस 0.5, 5 माइनस 6 माइनस 1, 6 माइनस 5 1, 4 माइनस 4 0, 1 माइनस 1 0 एंड 3 माइनस 0.5. ये हो गए हमारे डिफरेंस बिटवीन टू रैंक. एंड द नेक्स्ट स्टेप इज डी स्क्वायर. जीरो का स्क्वायर हो रहा है 0, 0.5 का स्क्वायर है 0.25,
वन का स्क्वायर हो रहा है वन, माइनस वन का स्क्वायर वन, वन का स्क्वायर भी वन, जीरो जीरो, जीरो का स्क्वायर जीरो एंड पॉइंट 25. सो सिग्मा डी स्क्वायर इज इक्वल टू वन प्लस वन टू एंड टू पॉइंट, सिग्मा डी स्क्वायर इज इक्वल टू 2.5. नाउ पुट द वैल्यू इन इक्वेशंस. आर इज इक्वल टू वन माइनस 6 सिग्मा डी स्क्वायर प्लस सी एफ डिवाइड बाय एन इनटू ब्रैकेट एन स्क्वायर माइनस 1. नाउ पुट द वैल्यूज इन इक्वेशंस. सी फर्स्ट 1 माइनस 6 सिग्मा डी स्क्वायर, 1 माइनस 6 सिग्मा डी स्क्वायर, तो सिग्मा डी स्क्वायर इज इक्वल टू 2.5, सिग्मा डी स्क्वायर इज इक्वल टू 2.5 प्लस प्लस CF. CF इज इक्वल टू, तो कॉमन फैक्टर हमने फाइंड किया हुआ है, टोटल कितना हो रहा है CF 0.5 डिवाइड बाय n. तो n इज इक्वल टू नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, काउंट किए, रैंक दिया है तो हमें पता चल रहा है 6 7 है टोटल, बट फिर भी 1 2 3 4 5 6 और 7, हाउ मेनी ऑब्जर्वेशंस, 7 ऑब्जर्वेशंस आर देयर. सो n इज इक्वल टू 7 इनटू ब्रैकेट 7 स्क्वायर माइनस 1, सो इज इक्वल टू 1 माइनस 6 इनटू 2.5 प्लस 5, तो ये दोनों को मींस हम ऐड कर लेंगे तो आंसर है हमारा 3 डिवाइड बाय 7 इनटू 7 स्क्वायर 49 माइनस 1 इज इक्वल टू 6 इनटू 3 1 माइनस 6 इंटू 3 डिवाइड बाय 7 इंटू 14, 6 8 जा 14, देन 1 माइनस 3 डिवाइड बाय 56, सो 1 माइनस 0.9464. That's why R is equal to 0.95. It's very simple. Okay, we'll take another example of the observations which is repeated. One more example. Okay, we'll take one more example to clear the concept. Here see the variable x, the value of variable x is given and the variable y. See the carefully, 28, 44, 10, 28. Here the 28 is repeated. जब भी मीन्स हम फिगर को चेक कर रहे हैं वहीं पे हम क्लियर कर रहे हैं कि ये ऑब्जर्वेशन रिपीट हो रहा है. 47, 35, 19 एंड 40, 32, 45, 25, 32, 32 इज रिपीटेड, 41, 32 अगेन रिपीट, 24 एंड 38. ओके, गिव द रैंक ऑफ वेरिएबल एक्स, रैंक ऑफ एक्स 28, 44, 10, 28, 47, 35, 19 एंड द हाईएस्ट वैल्यू इज 47. सो 47 गेट द फर्स्ट रैंक. नेक्स्ट हाईएस्ट वैल्यू इज 44, तो 44 गेट द सेकंड रैंक, 40 गेट द थर्ड रैंक, 35 गेट द फोर्थ रैंक एंड नाउ 28. तो नेक्स्ट रैंक इज, तो रैंक 428 कैसे देना है वो चेक कर लेते हैं. रैंक 428, तो रैंक 428 के लिए मींस सी द अवर फर्स्ट रैंक, सेकंड रैंक, थर्ड रैंक एंड फोर्थ, दिस फोर रैंक ऑल ऑलरेडी अलॉटेड. नाउ द नेक्स्ट रैंक इज फिफ्थ एंड सिक्स्थ, सो वी विल गिव द फिफ्थ रैंक एंड सिक्स्थ रैंक, फिफ्थ एंड सिक्स्थ डिवाइड बाय 2. Here the observation is repeated 2 times, so divide by 2. Suppose the observation is repeated 3 times, so divide by 3.
थ्री, कॉन्स्टेंट थ्री रैंक होंगे, सो एंड सो फोर फाइव सिक्स या फाइव सिक्स सेवन एंड डिवाइड बाई दी ऑब्जर्वेशन इज रिपीटेड हाउ मेनी टाइम्स, थ्री टाइम्स टू गेट दी एवरेज रैंक. तो फाइव प्लस सिक्स इज इक्वल टू इलेवन डिवाइड बाई टू, दैट्स 5.5. एंड वन मोर थिंग, करेक्शन फैक्टर भी यहीं पे फाइंड कर रहा है सी एफ, इट मीन्स करेक्शन फैक्टर के लिए फर्स्ट द ऑब्जर्वेशन विच इज रिपीटेड, कौन सा ऑब्जर्वेशन रिपीट हो रहा है यहाँ पे 28, द नंबर ऑफ टाइम ऑब्जर्वेशन इज रिपीटेड कितनी बार हो रहा है 2 टाइम्स, एंड वैल्यू पुट करेंगे तो एम क्यूब माइनस एम डिवाइड बाई 12, तो एम इज इक्वल टू 2 लेके चेक करो, एम क्यूब, एम का क्यूब यानी कि 2 इंटू 2 इंटू 2 3 टाइम्स 8 माइनस 2 6 डिवाइड बाई 2 यानी कि 6 बाई 12 यानी 0.5. अगेन एक ये नेक्स्ट, सो द रैंक इज 5.5, हियर वी गिव द 5.5 द रैंक 5.5th रैंक, यहां भी वो सेम रैंक होगा 0.5. आवर नेक्स्ट रैंक विल बी द 7, सो द 10 एंड 19, तो 10 एंड 19 में 19 इज द हाईएस्ट वैल्यू है, दैट्स व्हाई वी गिव द रैंक नंबर 7 एंड द नेक्स्ट रैंक इज 8, सेम वे वी गिव द रैंक ऑफ वाई आर वाई, सी द हाईएस्ट वैल्यू इज, तो हाईएस्ट वैल्यू में 38, 24, 32, 41, 32, 24, 45 है, 32, तो 45 इज द हाईएस्ट नंबर, सो टू गेट द फर्स्ट रैंक, नेक्स्ट हाईएस्ट वैल्यू इज 41, गेट द सेकंड रैंक, द नेक्स्ट हाईएस्ट वैल्यू इज 38, गेट द थर्ड रैंक, एंड द नेक्स्ट हाईएस्ट वैल्यू इज 32, एंड 32 इज रिपीटेड हाउ मेनी टाइम्स, 3 टाइम्स, सो फर्स्ट रैंक 4, 32, रैंक 4, रैंक 4, 32, 32 के लिए रैंक कौन सा हो रहा है, फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लियर हो गया है, तो नेक्स्ट थ्री रैंक कौन सा है, क्योंकि थ्री टाइम्स रिपीट हो रहा है, तो नेक्स्ट थ्री रैंक विल बी द 4, 5 एंड 6, डिवाइड बाय कितनी बार रिपीट हो रहा है 1, 2, 3 टाइम्स, तो डिवाइड बाय 3, तो 6 + 4 + 5 = 15, डिवाइड बाय 3 इज इक्वल टू 5, सो ऑल थ्री वैल्यू, ये तीनों का सेम रैंक रहेगा 5, 5, 5, तो यहाँ भी रैंक देंगे हम 5, यहाँ भी रैंक हो जाएगा 5, और यहाँ भी रैंक होने वाला है 5, एंड नेक्स्ट रैंक विल बी द 7 एंड 8, तो 25 एंड 24, तो 25 हायर वैल्यू, तो यहाँ पे 25 गेट द 7th रैंक एंड 28 गेट द 8th रैंक, नाउ डिफरेंस बिटवीन टू रैंक डी इज इक्वल टू आर एक्स माइनस आर वाई, दोनों का डिफरेंस 5.5 - 5 0.5, 2 - 1 = 1, 8 - 7 = 1, 5.5 - 0.5, 1 - 2 - 1, 4 - 2 - 1, 7 - 8 - 1, 3 - 3 = 0, now square of the difference 0.5, then 0.25 d square, 1 का स्क्वायर क्या हो रहा है, तो 1 का स्क्वायर हो गया 1, 1 का स्क्वायर हो गया 1, 0.5 का है 0.25, 1 का स्क्वायर हो गया 1, माइनस 1 का अगेन 1, 1 का अगेन 1, और ये 0, सो द टोटल इज 1, 2, 3, 4, 5 एंड 0.25, 0.25, तो सिग्मा डी स्क्वायर इज इक्वल टू 5.5. 32 के लिए भी हमें करेक्शन फैक्टर फाइंड करना है, तो 32 हाउ मेनी टाइम्स रिपीटेड, 3 टाइम्स, कितनी बार रिपीट हो रहा है 3 टाइम्स, 32 इज रिपीटेड 3 टाइम्स, नाउ एम क्यूब यानी कि 3 का क्यूब कर लो माइनस 3 डिवाइड बाय 12, तो इज इक्वल टू 3 का क्यूब कितना है 27 माइनस 3 डिवाइड बाय 12, 27 माइनस 24 डिवाइड बाय 12 और इज इक्वल टू 2, ऐसे तुम रफ कैलकुलेशन करके डायरेक्ट यहां पे आंसर पुट कर सकते हो, ये कैलकुलेशन तुम रफ में कर सकते हो, सो थ्री टाइम्स रिपीट हो रहा है, दैट्स व्हाई आंसर कितना है हमारा 2. ओके, नाउ वी विल अप्लाई द फार्मूला एंड फाइंड द कोरिलेशन क्वेश्चन. सी आर इज इक्वल टू, आर इज इक्वल टू, R is equal to 1 minus 6 into bracket
sigma d square plus Cf divided by n into n square minus 1, so 1 minus 6 into bracket sigma d square. So sigma d square is equal to 5.5 plus Cf, correction factor इतना है. तो correction factor भी यहाँ formula है हमारा Cf is equal to sigma n cube minus n divided by 12 is equal to 2.5. यह आंसर होगा 2.5 divided by n. तो n is equal to observations 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8. So n is equal to 8. So 1 minus 8 square minus 1 हो गया. तो 1 minus 6, सबसे पहले ये bracket का simplification कर लेंगे, means solve करेंगे. तो 5.5 plus 2.5, तो answer हो गया हमारा 8. और divide by 8 into 8 square, 64 minus 1, 64 minus 1, 8 cut होगा. Now 1 minus 6 divided by 63, 6 divided by 63. So 1 minus 0.09524 is equal to 0.90476 is equal to 0.9. So the value of R, rank of radiation coefficient R is equal to 0.9. Okay, thank you very much. ऐसे same sums तुम्हें भी practice करनी है घर पे. किसी भी वेरिएबल्स ले लो, कोई भी नंबर्स ले लो और रैंक देना है, यहाँ पे डिफरेंस निकालना है. बट दो चीज माइंड में रखनी है. लास्ट टाइम हमने जो किया कि ऑब्जर्वेशन रिपीट नहीं हो रहे हैं तो कौन सी फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, और ऑब्जर्वेशन रिपीट हो रहे हैं तो कौन सी फॉर्मूला अप्लाई करनी है, वो दोनों माइंड में रख के हमें मीन्स प्रैक्टिस करनी है. नेक्स्ट जो भी है नया टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे, न्यू मेथड्स, वो विल स्टार्ट कम इन नेक्स्ट. थैंक यू वेरी मच.